अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आज असी आए हैं फिर मदरसा मंडी लगती है जनाब हफ्ते वाले दिन। ये बहावन नगर तो चिश्तियां के दरमियान ही लगती है। और जनाब 14 अगस्त वाले दिन भी मंडी मदरसा जनाब आरूज से बिल्कुल जिस तरह लगती है मंडी उस तरह ही जनाब जानवर इतने आए हुए हैं और व्यापारी भी उस तरह ही गाहक भी उस तरह ही। तो जनाब सारी मालूमात उन्हें इस वीडियो के देखनी है देनी है, तो वीडियो तुम लास्ट तक देखनी है। इंशाअल्लाह ताला तो चंगे जानवर जनाब बकरियां भी चेक करावनियां ने बच्चा वालियां और जनाब बकरे भी टॉप क्वालिटी के तुहानू चेक कराने ने। वीडियो लास्ट तक देखनी। तो उस तो पहले गुजारिश है कि जिन्होंने दोस्तों अज तक साढ़े चैनल गिलानी गोट फार्म नू सबसक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लो, नाल घंटी भी दबाओ ताकि इस तरह की हर नवी आने वाली वीडियो दोस्तों तक पहुँचती रहे। तो जनाब ये माशाल्लाह ब्रीडर बच्चा चेक करो बेहतरीन जनाब बकरियां दे विच इस टाइम मौजूद खड़ा ब्रीडिंग क्वालिटी का जनाब जानवर है। ये ब्रीडिंग वास्ते तुसीं रख सकते हैं। ये जनाब जानवर चेक करो बहुत ही माशाल्लाह ज़बरदस्त चीज़ है। और माशाल्लाह बकरियां देखो माशाल्लाह दूध वाली बकरियां। आज दोस्तों काफ़ी दिनों तो बाद जनाब मदरसे मंडी दी बकरियां चेक कराने लगे हैं और बकरियां के रेट पूछने कि आजकल की रेट ने, तेज़ ने मट्ठे ने, ये तुसीं फैसला करना। माशाल्लाह लाट एक भाई को खड़ी है जनाब, एक बकरी माशाल्लाह खड़ी है भाई को। दो बच्चे ने त्रै बच्चे ने थले, दो बच्चे ने त्रै दो बकरे ने भाइया ने दो बकरे ने दो में बकरे ने। हाँ जी माशाल्लाह बकरे ने दो में थले। ये जनाब एक बकरा है सफ़ेद मक्खी चीना तो जनाब एक ये बकरा है दोवें बकरे ने थले। हम पूछने भाई को रेट की कर रहा है। माशाल्लाह हवाना भी चंगा सोहने हवाने के इस टाइम जनाब टाइम का दुध भी पूछने पे ये थले इस टाइम का दुध की है। माशाल्लाह प्योर मक्खी चीनी बकरी है भाई। ये चेक करो दंद की मुँह जनाब 6 दंद है भाई। तो पहला सूआ दूसरा सूई है, ये दूसरा सूई है। तो रेट की कर रहे हैं भाई? 1,80,000 नहीं रेट यार मुनासिब किया करो, इतना ना किया करो। फाइनल है भैया 1,60,000 फाइनल है। 1,80,000 जनाब मुल कर रहा है, बाकी 1,60,000 फाइनल है भाई कह रहे। तो दूध कितना है इस टाइम तले? 2 किलो टाइम का ये जनाब 2 किलो दूध है। दो बच्चे ने थले इस टाइम 1,60,000 रुपये जनाब डिमांड कर रहे हैं। तो ये बकरी थोड़े को ये दुध वाली ये तले टाइम का की दुध है जनाब? हवाना चेक करो माशाल्लाह गां तरह जनाब हवाना है पिया। ये तले 2 किलो है 4 किलो यानी कि दिन का 4 किलो दिन का दुध पिया। ये की रेट है? 90,000 रुपये जनाब 90,000 रुपये रेट। हाँ ये मादी है थले जनाब एक बच्चा वो थले मादी है भाई। ये सामने जनाब ये मादी है भाई। ये जनाब 90,000 रुपया मांग रहा है उस बकरी का। बाकी चलना तो जनाब होर बकरियां रेट चेक करेंगे दोस्तों। नंबर 10 अपना 0310 61 58 178। ये जनाब राबता नंबर है भाई का। कितों बोलते पे? बहावल नगर चो इतने तो रिहायशी ने। अच्छा जी अगर दोस्तों को इन्होंने को आके खरीदना चाहे तो इतने आके भी खरीद सकते हैं। बहावल नगर इन्हों की लोकेशन है। राबता नंबर दे दिता अगर किसी को चाहिए तो जनाब इन्होंने को खरीद सकते हैं। ये जानवर इन्होंने चेक करा देते हैं। हम चलने आगे तो होर जानवर चेक करेंगे। ये जनाब बकरी है माशाल्लाह। रेट जनाब तुम सुन लिया, राबता नंबर भी दे दिता दोस्तों। ये जनाब चलो तो हुण दोस्तों जनाब चल के रेट चेक करें जनाब बकरियां के रेट तो काफ़ी हाई लग रहे हैं। पहले भाई तो पता चल गया कि बकरियां के रेट काफ़ी हाई ने। तो जनाब चलने बकरियां के रेट चेक करें दोस्तों। आज की रेट चल रहे हैं 14 अगस्त वाले दिन भी। तो माशाल्लाह बकरियां काफ़ी तादाद में जनाब बकरी मौजूद है इस टाइम मंडी के। ब्रीडर बकरे भी मौजूद होंगे ने। ये जनाब एक माशाल्लाह बच्चा खड़ा बच्चा चेक करो प्योर मक्खी चीना जनाब मदरसे का कलर है। इसका की रेट कर रहे हैं? 52,000 फाइनल कितना दोस्त? फाइनल 50 फाइनल 50,000 40 तक नहीं देना? नहीं देना तो जनाब 40 तक भी नहीं देना। तो ये भाई के कोल बच्चा चेक कराया तो रेट भी ला दिता तो फिर भी नहीं दे रहा। तो इस तरह जनाब रेट चल रहा है मंडी के जनाब। अगे माशाल्लाह बकरा की लाट तो चेक करा दे। लाट पूरी मक्खी चीना दी है और पूछने उम्र की है और रेट की कर रहे हैं।
हाँ फरीद भाई ये कितने बकरे की लाट है? ये 14 बकरे ने की रेट की कर रहे हैं? इन्होंने जी 35,000 फाइनल। 35,000 फाइनल जी। प्यार मोहब्बत नहीं होनी? प्यार मोहब्बत को 500,000 दिया, ज़्यादा नहीं। 500,000 दिया, उससे ज़्यादा नहीं होनी जी। रब्ता नंबर दसो। 0301 0301 78 78 96 96 733 733। ये जनाब रब्ता नंबर है फरीद भाई का। लोकेशन की है? साहिवाल। ठीक है तो जनाब माशाल्लाह काफ़ी तादाद है। जिस तरह जनाब मंडी रोज तो लगती है उस तरह जनाब लगी हुई है मंडी। तो काफ़ी दोस्तों ने पूछा भी सही कि मंडी लगनी है कि नहीं लगनी, सानू कन्फर्म नहीं पता सी। बाकी जनाब दोस्तों ने जानवर चेक करा देने और रेट से चेक करा देने। ये जनाब लाट खड़ी है माशाल्लाह। क्या रेट कर रहे हैं? रेट क्या कर रहे हैं? फाइनल कितने तक दे हमने? फाइनल दे दे तो 35,000 फाइनल। 35,000 बिल्कुल ठीक हो गया। ये 35,000 जनाब फाइनल। तो ये जनाब 60% वाले जनाब बच्चे ने 60% 70% ज़्यादा वाले नहीं ने। आजा बच्चे। बाकी दोस्तों ये भी माशाल्लाह जानवर खड़े हैं। ये भी मक्खी चीने सारी लाट खड़ी है। तो काफ़ी जनाब उस तरह मंडी का रेट चल रहा है जिस तरह पहले चलते हैं। दोस्तों आज की वीडियो इतने तक ही है। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, दोस्तों में शेयर करना। शुक्रिया।